सुबह खाली पेट सप्ताह में एक बार एक चाय का चम्मच अजवाइन मुंह में रखे और पानी से निगल ले, चबाए नहीं। यह सर्दी, खांसी, जुकाम, बदन दर्द, कमर दर्द, पेट दर्द, कब्जियत और घुटने के दर्द से दूर रहेंगे। 10 साल से नीचे के बच्चों को आधा चम्मच यानी 2 ग्राम और 10 साल से ऊपर सभी को 1 चम्मच यानी 5 ग्राम लेना है। सो थैंक यू।